हेलो फ्रेंड्स, सैंडविच बनेगा। ये हम आपको सैंडविच बनाना बता रहे हैं। ये ब्रेड को पहले इस पर थोड़ा सा 15 डिग्री तक गर्म करना है, ऐसे करके तवे पे। ये धीमी आंच में चलना चाहिए। 15 डिग्री तक गर्म करने से इसके हार्मफुल चीजें जो हैं, जो थोड़े टाइम के लिए कलेक्ट हो जाती हैं, वो सब मर जाती हैं। उसके बाद ये ब्रेड गर्म होगी। ये हमारे पास आपके पास कटा होना चाहिए, एक मेयो होनी चाहिए आपके पास। वो आप किसी भी फ्लेवर की ले सकते हैं। आपके पास ग्रेट करा हुआ खीरा होना चाहिए, जो कि मेयो में मिला के रखना है। मिक्स करके। और एक ये चीज स्प्रेड होना चाहिए मेयो में मिक्स्ड। हाँ, वहाँ के दिखा देते हैं, इसमें खीरा मिला हुआ है। और ये टमाटर हमने स्लाइसेस करे हैं इस तरह के से। और ये हमारे पास कुछ प्याजे हैं। अगर आपसे राउंड कट जाते हैं तो अच्छी बात है। हमारा तो ये बचा कुचा बचा है, तो इसलिए हम लास्ट वीडियो बना रहे हैं। और ये मसाले और ये घी आपके पास होना चाहिए, और ये तवा, और ये तवा को पलटने वाला चमचा। तो जो हमने 15 डिग्री सेल्सियस पे गर्म करी थी फ्रेंड्स, आप इस पे एक साइड पर ये मेयोनेज लगा लें, ऐसे पूरा स्प्रेड कर लें इसको अच्छे से। जिसमें आपने खीरा मिला के रखा हुआ था, उसको पूरा एक साइड पे स्प्रेड करके ब्रेड पे लगा लें। और फिर आप इसमें अब इसकी नेक्स्ट साइड लें, उस पे आप चीज लगा लें। चम्मच वो इसमें डाल दी। इसी से ही लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। मेक श्योर इसको अच्छे से स्प्रेड कर पाए आप। पूरे अच्छे से स्प्रेड करके चीज को ब्रेड पर। और अब ये सैंडविच बनने की प्रक्रिया होगी शुरू। अब इस पर आप कटे हुए जो आपने सैलड्स रखे थे, लाइक खीरा ले सकते हैं आप। खीरा तो ऑलरेडी हमने यूज़ कर लिया, सॉरी। टमाटर, और अगर आपको कुछ वेजीज लगती हैं, पत्ता गोभी वगैरह, वो सब ले सकते हैं। यहाँ पर हमने टमाटर और प्याज ली है मेनली। पत्ता गोभी हमने लिया नहीं क्योंकि उसमें कीड़े निकलते हैं। अगर आप भी इग्नोर करें तो ठीक रहेगा। जी हाँ, जैसा कि वो ब्रेन में जाने वाले कीड़े का यू गाइस मस्ट अवॉइड। ठीक है। तो ये हम अच्छे से आप अगर अच्छे से पतले पतले स्लाइसेस बहुत ही सही से काट पाएँ तो आप वो काट सकते हैं। मतलब यहाँ पर हमने अभी, क्योंकि ये लास्ट सैंडविच है, इसीलिए हम कुछ भी डाल रहे हैं इधर। अब इसमें इसको बंद कर दीजिए अच्छे से, इसको अच्छे से ये दोनों लेयर्स लगा के। और इधर तवे पर आपको पहले थोड़ा सा घी लगा के इस पे छोड़ना होगा, ताकि जो है ब्रेड वो इस पे चिपके ना। जी हाँ, और ज़्यादा तेज गैस ना हो, वरना ये धुआं उड़ेगा। गैस अभी बहुत ही धीरे है, जिसको मैं थोड़ा सा बढ़ा देता हूँ, क्योंकि सेकने का काम मेरा ही है। तो मैं इसको थोड़ा सा बढ़ा के अब यहाँ पे दबा देते हैं थोड़ा हल्का हल्का इसे। इसके इस साइड पे भी आप घी लगा दीजिए। दिस वीडियो इज फॉर बिगिनर्स, ठीक है, इसलिए मैं डिटेल में सब कुछ बता रहा हूँ। इस पे घी लगा के अच्छे से इसको आप दबा दीजिए पहले, ताकि ये बिखरे ना। और फिर इसको हम पलटेंगे तुरंत, एकदम फास्ट ऐसे। और फिर इसको यहाँ से दबा दीजिए। बस इसी प्रोसेस को 3-4 बार रिपीट कर देंगे। और फिर इस सैंडविच को आप प्लेट पे रखेंगे, उसके बीच में चमचा घुसाएंगे, उसे काटेंगे, तो आपका सैंडविच हो जाएगा रेडी, एकदम डिलीशियस। थैंक यू।